এখান থেকে বিল্ড আপ করার মেইন রিজনে ছিল যে মানে আমার দুটো জিনিস খুব ভালো লেগেছে, একটা হচ্ছে স্টক আর প্রাইস, তো দুটোই আর কি আমার মার্কেটের থেকে খুবই রিজনেবল লেগেছে। हाय गाइस, वेलकम टू शिवम आईटी सर्विस। आज हम फिर आए एक न्यू सिस्टम के साथ। ये टोटली सिस्टम हमारा बिल्ड है 150K। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर दें। तो अभी हम इस सिस्टम के में क्या क्या यूज कर रहे हैं अभी हम आपको एक बार बता दें। जैसे कि इंटेल का i7-13700K CPU है ये हमारा, साथ में गीगाबाइट का Z790 UD AC मदरबोर्ड है। इसके साथ हम यूज कर रहे हैं XPG एडाटा कंपनी का रैम आता है लेंसर DDR5 में 16GB 6000 mAh में है। इसके साथ हम यूज कर रहे हैं किंगस्टन का NVMe है जो कि Gen 4 500GB है। इसके साथ हम स्टोरेज के लिए यूज कर रहे हैं वेस्टर्न डिजिटल 1TB WD का जो हार्ड डिस्क है वो हम यूज कर रहे हैं। साथ में हम यूज कर रहे हैं गीगाबाइट का 3060 Ti जो कि OC वर्सन है हमारा। इसके साथ में हम यूज कर रहे हैं कूलर मास्टर का 240 ARGB लिक्विड कूलर, और साथ में हमारा यूज है कूलर मास्टर का 750 गोल्ड फुल्ली मॉड्यूलर SMPS है। इसके साथ हम यूज कर रहे हैं गीगाबाइट का G27Q 2K मॉनिटर है ये हमारा 27 इंचेस में। इसके साथ हम यूज कर रहे हैं कूलर मास्टर का MB520 कैबिनेट। अभी हमारा ये पूरा प्रोडक्ट रेडी है, अभी हम इसे असेंबल करेंगे। असेंबल करके अभी आपको हम पूरा टोटली दिखाएंगे। बने रहिए अभी हमारे वीडियो के साथ। अभी हम फिर मिलेंगे आपसे हमारा असेंबल कंप्लीट होने के बाद।
तो अभी हमारा सिस्टम पूरा कंप्लीट हो चुका हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो अभी हम सर से जान लेंगे सर को हमारे यहाँ का सर्विस कैसा लगा। যেটা আমার পিসি বিল্ড আপ করেছি যেটা হচ্ছে মানে i7 দিয়ে, তো i7 13 জেন দিয়ে। তো এখান থেকে বিল্ড আপ করার মেইন রিজনটা ছিল হচ্ছে মানে আমার দুটো জিনিস খুব ভালো লেগেছে। একটা হচ্ছে স্টক আর প্রাইস, তো দুটোই আর কি আমার মার্কেটের থেকে খুবই রিজনেবল লেগেছে। তো সেই জন্য আমি এখানে বেশি প্রেফার করেছি আর কি। আর এটা হচ্ছে গিগাবাইটের মনিটর দিয়ে 27 কিউ দিয়ে অ্যাকচুয়ালি বানানো হয়েছে। আর পুরো 8GB সেট আপ। তো দেখা যাক যে আফটার সেল সার্ভিস আই হোপ যে খুবই ভালো হবে, কোনো প্রবলেম হবে না। আর এখানে তো দাদারা আছে, তো কোনো প্রবলেম হলে আই হোপ যে খুব তাড়াতাড়ি সেটা ক্লিয়ার হয়ে যাবে। তো ব্যাস আমার এক্সপিরিয়েন্সটা খুবই ভালো। बने रहिए आप हमारे चैनल के साथ, लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर आपसे मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू सिस्टम के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।